आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ वीएलसी और डीसी को कनेक्ट कैसे करें 3+1 वायर से। वीडियो शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें। ये है हमारे 3+1 वायर जिसको हम कनेक्ट करेंगे वीएलसी और डीसी से। ये हो गई हमारी ऑडियो, ये पावर के हो गए हमारे 2 तार, एक हो गया वीडियो का। ऑडियो को हमें आवश्यकता नहीं है, अभी हम ऑडियो का तार काट देंगे।